الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يقولن أحدكم اللهم اغفر لي إن شئت اللهم ارحمني إن شئت فإن الله لا مكره له ولمسلم وليعظم الرغبة فإن الله لا يتعظمه شيء أعطاه. محترم حاضرین, ہم اللہ کے بندے ہیں اور محتاج ہیں, ہم پلک جھپکنے کے برابر بھی اللہ رب العالمین کے فضل و رحمت سے بے نیاز نہیں ہو سکتے. ہم اپنی ذات میں محتاج ہیں اور اللہ رب العالمین اپنی ذات میں بے نیاز ہے. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید. سورہ فاطر آیت نمبر 15, اے انسانوں تم سب اللہ کے محتاج ہو اور اللہ ایک اکیلا بے نیاز اور قابل حمد و ستائش ہے. لہذا کوئی ایسا کلمہ زبان سے نہیں نکلنا چاہیے اللہ کی جناب میں, اللہ کے حضور, جس سے لگے کہ یہ بندہ ہم سے بے نیاز ہے. دعا کی روح یہ ہے کہ آدمی اپنی عاجزی, اپنی حاجت, اپنی مسکنت, اپنا فقر و فاقہ, اپنی ضرورت, اپنی اضطراری کیفیت تو انتہائی الحاح اور گریہ زاری کے ساتھ اللہ کے سامنے پیش کرے, پوری رغبت سے دعا کرے, پوری اہتمام سے دعا کرے اور اللہ کے سامنے ظاہر کر کے واقعی وہ اس کا محتاج ہے. اس کے تعاون کے بغیر, اس کی رحمت کے بغیر وہ ایک قدم نہیں چل سکتا, ایک پلک جھپکنے کے برابر وہ جی نہیں سکتا. یہ دعا کی روح ہے اور دعا عبادت ہے. رسول گرامی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ جب دعا کرو تو اجابت کی یقین کے ساتھ کرو, اللہ سے امید رکھو, حسن ظن رکھو کہ جس اللہ نے دعا کرنے کی توفیق دی ہے وہی اللہ ہماری دعا کو قبول بھی کرے گا. پوری رغبت اور توجہ سے اللہ سے سوال کرو. ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اجابت کی یقین کے ساتھ اللہ کو پکارو. فان اللہ لا یستجیب دعاء من قلب اللہ اے غافل, اللہ تعالیٰ غافل دل کی پکار نہیں سنتا. اگر کوئی شخص کہے اللہم اغفر لی ان شئت, اے اللہ مجھے بخش دے اگر تو چاہے, اے اللہ تو مجھ پر رحم فرما, اللہم ارحمنی, اللہ مجھ پر رحم فرما, ان شئت اگر تو چاہے, اس کا سیدھا مطلب یہ ہوا کہ اللہ اگر تو چاہے تو بخش دے, اگر نہیں بخشتا تو کوئی پرواہ نہیں. کتنا یہ خطرناک جملہ ہوا, بے ادبی اور بدتمیزی ہوئی. امام صاحب کتاب رحمۃ اللہ علیہ نے باب قائم کیا ہے, باب و قولی اللہم اغفر لی ان شئت, اللہم اغفر لی ان شئت کہنے کا باب. کیا یہ جائز ہے کہ آدمی یہ کہ اللہم اغفر لی ان شئت, اے اللہ اگر تو چاہے تو ہمارے گناہ بخش دے, اگر تو چاہے تو ہم پر رحم کر, اگر تو چاہے تو ہم کو روزی دے. دلیل کی روشنی میں حکم یہ کہ حرام ہے, ایسا کہنا حرام ہے. اور اگر آپ غور کریں گے تو سمجھ میں آئے گا کہ تین وجوہات کی بنا پر ایسا کہنا حرام ہے. پہلی بات تو یہ کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہم اغفر لی ان شئت, اگر تو چاہے تو بخش دے, نہیں چاہتا تو مت بخش دے, یعنی مجھے کوئی پرواہ نہیں. لا حول ولا قوۃ الا بالله. یہ کیا بندے کو زیب دیتا ہے کہ بندہ اللہ سے بے نیاز ہو؟ یہ اس کی عبودیت کے خلاف ہے. آپ کہتے ہیں اللہ اگر تو چاہے تو بخش دے, یہ جملہ بتا رہا ہے کہ اللہ پر کوئی زبردستی کرنے والا بھی ہے. تو آپ یہ کہتے ہیں اللہ میں زبردستی نہیں کرتا, اگر آپ لائک کرتے ہیں تو بخش دیجئے, نہیں لائک کرتے ہیں مت بخش دیجئے, کوئی دوسرا زبردستی کرتا ہو آپ پر تو کرتا ہو, میں نہیں کرتا. نعوذ باللہ کہ اللہ پر کوئی زبردستی کرنے والا ہو, یہ اس کی ربوبیت کے خلاف ہوگا. اگر کوئی یہ شعور رکھ کر کے یہ بات کر رہا ہے تو توحید ربوبیت اس کا ڈیمیج ہے. کوئی بھی اللہ پر زبردستی نہیں کر سکتا, کوئی بھی اللہ کے فیصلے کو نہیں ٹال سکتا. اگر اللہ بخشنا چاہتا ہے کوئی نہیں روک سکتا. اللہ اگر رحمت سے محروم کرنا چاہتا ہے کوئی زبردستی کر کے رحمت نہیں دلا سکتا. واللہ یحکم لا معقب للحکم ہی, اللہ فیصلہ کرتا ہے, اس کے فیصلے کو کوئی ٹال نہیں سکتا, فیصلے پر کسی کو اعتراض کی مجال نہیں. اور تیسری وجہ کہ آپ کوئی سوال کر رہے ہیں تو اللہ کی مشیت پر اس کو معلق کریں, اللہ اگر تو چاہے تو دے دے, یعنی ہم نے تو بڑا سوال کیا ہے تو تو چاہے تو دے, اور نہیں اگر تیرے لیے بوجھل ہو
कुछ बड़ा डिमांड मैंने कर दिया तो फिर तेरी मर्ज़ी है। तो ये भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की अज़मत और उसके जूते सखा और उसकी कमाल सल्तनत के मुनाफी बात। अल्लाह के लिए कोई चीज़ मुश्किल नहीं, कोई चीज़ मुश्किल नहीं है। ये आदमी आदमी के दरमियान जब गुफ्तगू होती है, कोई किसी से बड़ी चीज़ मांगता है तो वहाँ ये कहता है, मिसाल के तौर पर बात को आपके जहन से करीब करने के लिए, अगर कोई किसी से मांगे कि 10 लाख रुपए दो और ये लगा दे कि अगर आप चाहें तो, इसका मतलब साफ ये होता है कि हमने जो रकम मांगी है, हो सकता है कि ये डिमांड भारी है, मुश्किल है, तो हम कोई प्रेशर नहीं आप पर डाल रहे हैं, अगर आप चाहें तो दें, आपके लिए आसानी हो तो दें, अदरवाइज़ कोई हमारी तरफ से कोई फोर्स नहीं है, कोई ताकीद नहीं है, क्योंकि आपने डिमांड किया, आपको लगता है कि ये डिमांड भारी है, मुश्किल है, उसके लिए देना, तो आप कहते हैं अगर आप चाहें तो। अल्लाह के लिए आपके किसी भी डिमांड को पूरा करना कोई मुश्किल नहीं। आप बड़े से बड़ी चीज़ का सवाल कर ली, वो अल्लाह जिसने कायनात को लफ्ज़ कुन से पैदा किया, वो अल्लाह के जिसके जूद सखा की मिसाल खुद अल्लाह ने बयान की है, यह हदीस में आया है कि अगर तमाम मखलूक़ात को अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी हाजत और ज़रूरत के मुताबिक नहीं बल्कि उसके सवाल के मुताबिक अता कर दे, तो भी अल्लाह रब्बुल आलमीन के जूद सखा के समंदर में इतनी कमी भी ना आए जितनी कि समंदर में सुई डालकर सुई निकालने से सुई के नोक पर पानी समंदर का घटता है, इतना भी ना घटे, यानी कुछ भी ना घटे, तो कोई भी चीज़ अल्लाह के लिए मुश्किल नहीं। बशर्त ये कि ऐसा सवाल मत कीजिए जो आपके लिए जायज़ ना हो, ऐसा सवाल न कीजिए जो आपके लिए जायज़ ना हो, ये जायज़ नहीं। कोई कहे कि अल्लाह ताला मुझको नबी बना दे, नऊज़ु बिल्लाह, नबूवत मांगने से मिलती है, और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़त्म नबूवत के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिमुन नबीयीन है, उसके बाद अगर आप ये दुआ करते हैं तो ये बहुत बड़ी बदअकीदगी है, वो बड़ी बदतमीज़ी तो है ही अल्लाह के साथ, बहुत बड़ी बदअकीदगी भी है। और अगर ये समझते हैं कि नबी सल्लम के बाद भी कोई नबी हो सकता है तो आप दायरे इस्लाम से खारिज है। इसी तरीक़ा से कोई गुनाह का सवाल मत कीजिए, अल्लाह ताला हमको बुराई करने पर कादिर कर दे, अल्लाह रब्बुल आलमीन फ़लाँ के बाप बेटे के दरमियान रिश्ता ख़त्म कर दे, फ़लाँ मियाँ बीवी के दरमियान तलाक हो जाए, इस तरह के गुनाहों की दुआ ना कीजिए, तो इंशाअल्लाह ताला अच्छी दुआ होगी, यकीन के साथ होगी, इल्हा और गिरियाजारी के साथ होगी, और पूरे अपनी आजजी और फरोतनी को, अपनी हाजत को अल्लाह के सामने आप रखेंगे, इंशाअल्लाह दुआ कबूल होगी। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की जनाब में गुस्ताखी है, और तीन वजहें आपके सामने बताई, इन तीन वजहों से ये हराम है कि आदमी ये कहे अल्लाहुम्मा इग़फिर ली इनशत। जो हदीस मैंने आपके सामने पढ़ी सहीहैन की रवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु रावी है कि तुम्हें का हरगिज़ कोई ये ना कहे कि अल्लाह तू मुझे बख्श दे, अगर तू चाहे अल्लाह तू मुझ पर रहम फरमा, अगर तू चाहे, क्यों, इसे कि फ़इन्नहु ला मुकरिला, इल्लत बताई जा रही, वजह बताई जा रही, क्योंकि अल्लाह पर कोई ज़बरदस्ती करने वाला नहीं। तुम ये इनशेता इसलिए कह रहे हो कि तुम ये समझ रहे हो कि अल्लाह पर कोई ज़बरदस्ती करता है, ना चाहते हुए भी कोई काम उससे करवाता है, नहीं, और तुम ये बता रहे हो कि अल्लाह हम ज़बरदस्ती नहीं करते, अल्लाह पे कोई ज़बरदस्ती नहीं कर सकते, या ये समझ के कह रहे हो कि अल्लाह पर ये सवाल मुश्किल होगा, भारी होगा, तुमने कोई बड़ी चीज़ मांगी, नहीं। दूसरी रवायत में है वल यो अज़मिर रगबा, खूब रगबत के साथ मांगो और बड़ी से बड़ी चीज़ मांगो, फ़इन अल्लाह ला यतअअज़्ज़म शय, अल्लाह पर कोई चीज़ बड़ी नहीं है, अल्लाह के लिए कोई चीज़ बड़ी नहीं है। जो तुम मांगते हो, दीनी मनसब मांगो, माल व दौलत मांगो, औलाद मांगो, नेकी और भलाई का सवाल करो, आखिरत का सवाल करो, जन्नतुल फिरदौस का सवाल करो, सबसे आला जन्नत है जन्नतुल फिरदौस। खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़ा सअलतुमुल्लाह फसअलूहुल फिरदौस, जब सवाल करो जन्नत का तो जन्नत में भी कैटेगरीज है, नीचे वाली जन्नत का नहीं, अल्लाह ताला से फिरदौस से आला का सवाल करो, तो बड़ा से बड़ा सवाल करो, तो न कोई चीज़ बड़ी है अल्लाह की निगाह में, न कोई ज़बरदस्ती करने वाला है अल्लाह के ऊपर, तो इसलिए ये बेअदबी होगी, और इससे अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौहीद रुबूबियत और ख़ुद आपकी तौहीद इबादत और अल्लाह रब्बुल आलमीन के जूद एहसान और उसकी अजीम सल्तनत के ऊपर इससे ज़र पड़ती है, इसलिए ये जुमला कहना इन शेता का मुअल्लक करके हराम है। इसके बाद हम एक नया बाब आपके सामने शुरू करने जा रहे हैं, मुअल्लिफ रहमतुल्लाह अलैह ने बाब कायम किया है, बाबुन ला युकाल अब्दी व अमती, कोई शख्स अपने ग़ुलाम को और अपनी लौंडी को अब्दी और अमती कहकर न पुकारे, क्योंकि हकीकत में उबूदियत या अब्दियत ये अल्लाह के लिए, हकीकत में अब्दियत अल्लाह के लिए, हम सब के सब अल्लाह के बंदे हैं और हमारी औरतें अल्लाह की बांदियाँ, लेकिन ग़ुलाम है वो आपका, तो उसको आप अब्द कह के न पुकारें। अल्लाह रब्बुल आलमीन के मकाम और मर्तबे का लिहाज करें, ये लफ्ज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन की शान में अच्छा नहीं हो रहा है, या इस लफ्ज़ से अल्लाह रब्बुल आलमीन की उबूदियत के ताल्लुक से एक मनफी पैगाम जा रहा है, लिहाजा अब्दी और अमती न कह। अहले इल्म ने यहाँ गुफ्तगू की है, थोड़ी सी तफसील में आपको ले जाना चाहते हैं। अब्द और अमा का माना तो आपने समझ लिया, अब्द माने गुलाम, अमा माने लौंडी,
अमा कहते हैं मोनस को लोनली को और अब्द कहते हैं मुजक्कर। तो अगर कोई शख्स अब्द की इजाफत दूसरे की तरफ करे, जैसे कहे अब्द फलां फलां का गुलाम फलां की लोंडी, तो ये जायज़। नबी साहब ने फरमाया लैसा अलल मुस्लिम फी अब्द ही वला फी फरस ही सदका। वक्त हो गया है एक वक्फे का, इंशाअल्लाह वक्फे के बाद गुफ्तगू जारी रहेगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वक्फे से कबल हमने एक नया मौजू आपके सामने रखा जो किताब तौहीद का 53वां बाब है, बाब ला यकुल अब्दी व अमत। कोई आदमी अपने ग़ुलाम को अब्दी व अमती, मेरा ग़ुलाम मेरी लौंडी, ये न कहे। लिहाजा अब्दी और अमती न कहे। अहले इल्म ने यहाँ गुफ्तगू की है, थोड़ी सी तफसील में आपको ले जाना चाहते हैं। अब्द और अमा का माना तो आपने समझ लिया, अब्द माने ग़ुलाम, अमा माने लौंडी। अमा कहते हैं मुअन्नस को लौंडी को और अब्द कहते हैं मुज़क्कर। तो अगर कोई शख्स अब्द की इजाफत दूसरे की तरफ करे, जैसे कहे अब्द फलां फलां का ग़ुलाम फलां की लौंडी, तो ये जायज़। नबी साहब ने फरमाया लैसा अलल मुस्लिम फी अब्द ही वला फी फरस ही सदका। क्योंकि जैसा कि अर्ज़ किया गया कि उबूदियत हकीकत में उबूदियत अल्लाह का हक़ है, इस लफ्ज़ से अल्लाह के हक़ के उबूदियत के ऊपर ज़र पड़ती है, इसलिए इस लफ्ज़ के इस्तेमाल को नापसंद किया गया। मैंने आपसे अर्ज़ किया कि अगर अब्द की इजाफत दूसरे की तरफ करें, इसमें ज़मीर गायब के लिए अब्द हो, तो नबी सल्लम की हदीस में भी आया है, सही बुखारी की हदीस है, लैसा अलल मुस्लिम फी अब्द ही वला फी फरस ही सदका। मुसलमान के ऊपर उसके ग़ुलाम के ताल्लुक़ से और उसके घोड़ों के ताल्लुक़ से कोई ज़कात नहीं, यानी ग़ुलाम में और घोड़ों में कोई ज़कात नहीं, इल्ला कि वो ग़ुलाम और घोड़े तिजारत के लिए हों, तो अमवाल तिजारत में जो ज़कात का फार्मूला है वो लागू होगा। ग़ुलाम पर कोई ज़कात नहीं, घोड़ों में कोई ज़कात, यानी ग़ुलाम की ज़कात ग़ुलाम से और घोड़े की ज़कात घोड़े की शक्ल में नहीं निकलेगी। आपने यहाँ फ़ी अब्द ही कहा, लैसा अलल मुस्लिम फ़ी अब्द ही, उसके ग़ुलाम में, अब्दी मेरा ग़ुलाम। अगर आप ग़ुलाम की गैर मौजूदगी में जो कहते हैं मेरा ग़ुलाम, जैसे दोस्त से गुफ्तगू हो रही है और आप कह रहे हैं कि मैंने अपने ग़ुलाम को खाना दे दिया, मैंने अपने ग़ुलाम को आज 100 रुपया दे दिया, मैंने अपने ग़ुलाम के लिए कपड़ा ख़रीद दिया, अगर आप ये कह रहे हैं, खबर दे रहे हैं और ग़ुलाम वहाँ हाज़िर भी नहीं है, ताकि उसको ज़रा सा ख़राब लगे कि कितनी मरतबा कह रहे हैं ग़ुलाम ग़ुलाम अब्द, क्योंकि जब अब्द आता है ना तो माबूद का तस्वूर आता है, और हकीकत में हम सब अल्लाह के ग़ुलाम हैं, अब्द हैं, और हम सब का हकीकी माबूद अल्लाह है। तो अहले इल्म ने कहा कि ग़ुलाम के लिए अब्दी कहना उसकी गैर मौजूदगी में और सिर्फ दूसरे को ख़बर देना किसी बात की, अगर वो मौजूद हो वहाँ और तब आप ख़बर दे रहे हैं कि मैंने अपने इस अब्द को आज कपड़ा ख़रीद के दिया है, तो अहले इल्म ने कहा कि ये मकरूह है, अलल अक़ल दर्जा कराहत का बाद उल्मल का हराम। ये अब्दी के ताल्लुक से है, ख़िताब है अब्द का, तेरा ग़ुलाम तेरी लौंडी, इसके सिलसिले में हदीस आई है मवानियत की। और इसी तरीक़े से कहें अब्द फलां फलां का ग़ुलाम, अब्द मोहम्मद मेरी मुलाकात हुई मोहम्मद के ग़ुलाम से, अहमद के ग़ुलाम से, अब्दुल्ला के ग़ुलाम से, इसमें ज़ाहिर की तरफ अगर अब्द की इजाफत हो तो भी कोई हर्ज नहीं है। बहरहाल यह हदीस हमारे सामने सहीहैन की है अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से, रसूल गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ला यकुल अहदुकुम अब्दी व अमती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला यकुल अहदुकुम अतइम रब्बक व वज़्ज़ रब्बक वलियकुल सैयदी व मौलाया वला यकुल अहदुकुम अब्दी व अमती वलियकुल फताया व फताती व गुलामी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में का कोई ये न कहे अतइम रब्बका, लफ्ज़ पे गौर कीजिए, अतइम रब्बका अपने रब को खिलाओ, व वज़्ज़ रब्बका अपने रब को वज़ू कराओ। अपने रब को ये जब कह रहे हैं तो इसका ये मतलब है कि आप दूसरे के ग़ुलाम को ये कह रहे हैं कि तुम अपने रब को खाना दो, अपने रब को वज़ू कराओ। या हो सकता है कि रब से मुराद आप अपनी ज़ात को मुराद ले रहे हों कि मुझको खिलाओ मुझको पिलाओ, लेकिन ज़रा सा आदमी अपनी अजमत शान का इजहार करते हुए कहे, एक तरह से उजब और किबड़ है, जैसे नौकर को कोई कहे कि भाई तुमने अपने मालिक को चाय नहीं पिलाई, एक लफ्ज़ ये होता है कि मुझे चाय पिलाओ, मगर ये ना कह करके फ़ख्र का इजहार कर रहे हैं और उसको नौकर होने का एहसास दिला रहे हैं कि तुमने मालिक को चाय नहीं पिलाई, तुमने अपने मालिक को चाय नहीं पिलाई। तो ये भी हो सकता है कि अतिम रब का अपने रब को खाना खिलाओ, मतलब उसको अपनी ज़ात मुराद ले रहा है। बहरहाल ये लफ्ज़ कहना आपने फरमाया कि जायज़ नहीं है, अलल अक़ल दर्जे में ये कम से कम दर्जे में कड़ाहत है। अतिम रब का अपने रब को खाना खिलाओ, आप जानते हैं कि अर्रब अल्लाह सुबहान तआला के नामों में से एक बहुत प्यारा नाम है और बहुत मशहूर नाम है। रब को खाना खिलाओ, रब तआला सारे जहान को खिलाता है, वो नहीं खिलाया जा सकता और उसको खाने की हाजत नहीं है।
ठीक है कि हम ये कह रहे हैं अगर ये लफ्ज़ के अति मुरब्बा का, तो वहाँ पर इंसान मुराद है, रब्बुल आलमीन मुराद नहीं है, लेकिन इस लफ्ज़ के साथ अदब बरतो, क्योंकि लफ्ज़ रब अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल होता है, अल्लाह के नामों में से, अस्माए हुस्ना में से एक नाम है। तो इस लफ्ज़ की रियायत करते हुए, अगर चाहे आप वहाँ रब्बुल आलमीन मुराद नहीं ले रहे, अगर कह रहे हैं अपने रब को खिलाओ, अपने रब को पिलाओ, वहाँ रब्बुल आलमीन आपका मकसूद नहीं है, लेकिन फिर भी इस लफ्ज़ की रियायत करते हुए ये लफ्ज़ न कहो कि अपने रब को खिलाओ। और मानवीय एतबार से भी अगर देखिए तो ग़ुलाम की ज़िल्लत है, तजलील है कि अपने रब को खिलाओ, वो ये समझेगा कि देखो ये अपने को रब कहता है और मुझे मरबूब समझता है, तो मानवीय एतबार से भी उसकी तजलील और तौहीन होती है, इसलिए इस लफ्ज़ का इस्तेमाल नहीं कर सकते। लेकिन इसमें तफसील है गायब की ज़मीर की तरफ, रब बहू या कुरान मजीद में आया है, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ज़िक्र किया जेल के कैदी के सामने, वज़कुरनी इंद रब्बे का, अपने रब के पास मेरा जिक्र करना, मुराद बादशाह के पास। तो अहले इल्म जवाब दिया है कि ये पहली शरीयत का मामला है, या फिर यह है कि इसको कड़ा हाथ पर महमूल किया जाए कि ये लफ्ज़ नहीं कहना चाहिए, लेकिन खिलाफ़े औला है। लेकिन बेहतर जवाब यह है कि ये उस शरीयत में रहा होगा, अगली शरीयत में। हमारी शरीयत में यह है कि हम आका को, मालिक को रब रखें। इसी तरीके से ज़मीर गायब की तरफ इशारा करके रब्बहू रब्बहा, हदीस में आया अंतले दल अमत रब्बहा रब्बतहा, लौंडी अपनी मालिकिन को जनेगी, अपने मालिक को जनेगी, यानी ऐसा ज़माना आएगा कि माँ की औलाद बेटे और बेटियाँ माँ पर ऐसी हुकूमत करेंगे जैसे कि माँ ने बेटा और बेटी नहीं जना, बल्कि मालिक और मालिकिन जना है, इस तरह का सलूक करेंगे आखिरी ज़माने में माँ के साथ। तो रब्बहा व रब्बतहा आया। तो अहले इल्म ने गुफ्तगू की है कि रब्बहू रब्बहा कह सकते हैं, या ख़ुद ग़ुलाम ये कहे कि रब्बी, अपने आका को कहे रब्बी, जैसे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अज़ीज़े मिस्र के लिए जिनके घर में वो पले बढ़े थे कहा कि मैं कैसे उनके साथ ख़यानत कर सकता हूँ, इन्नहु रब्बी अहसन मसवाया, इन्नहु रब्बी, वो मेरा रब है, पालने पोसने वाला है, एहसान करने वाला है, उसने मेरा पालन और पोषण और मेरी तरबियत और खुर्दोनोश का बेहतर इंतज़ाम किया है, हम उसके साथ ख़यानत कैसे कर सकते हैं, इन्नहु रब्बी अहसन मसवाया। तो अगर ग़ुलाम ख़ुद कहे मालिक को रब्बी, तो कुरान मजीद ने कहा कि ये भी जायज़ है, क्योंकि उसकी ज़िल्लत वहाँ नहीं हो रही है। और अगर इसमें ज़ाहिर की तरफ रब्बो फलां, फलां का रब, रब्बुद्दार घर का रब, तो इंशाअल्लाह ताला इसमें कोई हर्ज नहीं है। बहरहाल खिताब करना, ऐ खाना खिलाओ अपने रब को, खाना खिलाओ अपने रब को, अपनी ज़ात मुराद ले रहा है, या किसी के ग़ुलाम को कह रहा है उसके मालिक की तरफ कि अपने रब को खिलाओ, इसमें तजलील का पहलू है। और आका के लिए ख़ुद से वो ये कह रहा है, अपने लिए रब का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा है, तो इसमें लफ्ज़ की रियायत करनी चाहिए अदब की, कि लफ्ज़ रब अल्लाह के पाकीज़ा नामों में से है, लिहाजा उसका इस्तेमाल ख़ुद से नहीं होना चाहिए, अपने हक़ में या अपने जैसे किसी दूसरे मालिक के हक़ में। और इसी तरीक़े से ऐसे तमाम अल्फाज से इज्तनाब करना चाहिए जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन के मकाम और मर्तबे को धक्का लगता हो। ग़ुलाम को क्या कहना चाहिए? ग़ुलाम को कहना चाहिए सैयदी, सैयदी व मौलाया, मेरा सैयद, मेरा मौला। ये लफ्ज़ भी तफसील का मोहताज है और आपके सामने तफसील पेश की जा रही है कि सैयदी का माना क्या है। सैयद का माना सियादत, क़यादत, उलूए मंजरत, बड़ा मकाम। इसी तरीके से सैयद कहते हैं शरीफ को, कौम का जो शरीफ आदमी होता है उसको सैयद कहते हैं, सैयद मालिक को, सैयद शौहर को। जैसे देखिए हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वाक़े ही में जब दोनों भागे, हज़रत यूसुफ़ आगे भागे और पीछे से ज़ुलैखा ने पीछा किया, इमरातुल अज़ीज़ जिसका नाम ज़ुलैखा बयान किया जाता है, पीछे से दौड़ी उस घर में जिसका दरवाज़ा बंद किया था बुराई के इरादे से इमरातुल अज़ीज़ ने, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम भागे, पीछे से ज़ुलैखा ने पीछा किया, यहाँ तक कि जब दरवाज़ा खुला तो फवजदा सैयदहुमा लदल बाब, दरवाजे पर उन दोनों ने अपने सैयद को पाया। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वो सैयद आका और मालिक के माने में है, और इमरातुल अज़ीज़ ने अपने सैयद को पाया, ने शौहर को पाया। तो सैयद शौहर के लिए इस्तेमाल हुआ और मालिक के लिए इस्तेमाल हुआ। तो सैयद का लफ्ज़ अगर इजाफत के साथ हो, सैयद हमा उन दोनों ने अपने सैयद को पाया, तो जायज़। इसी तरीके से नबी ने फरमाया अना सैयद वलद आदम यौमल क़यामत, मैं औलाद आदम का सरदार हूँगा क़यामत के दिन। सैयद की इजाफत औलाद आदम की तरफ, तो जायज़ है। वरना अस सैयद मुतलक़ अस सैयद, सियादत अल्लाह, सबसे बुलंद मरतबा अल्लाह का। बहरहाल ग़ुलाम के लिए जायज़ किया गया कि वो अपने आका को सैयद कहे। इसी तरीके से वह मौलाया कहे मौला, मौला के भी बहुत सारे मानी आते हैं, दसियों बीसियों माने आते हैं मौला के,
मौला कारसाज, मौला दोस्त नासिर, मौला अल्लाह की विलायत है हुक्मरानी, ज़ाहिर है कि विलायत मुतलका अल्लाह के लिए, लेकिन विलायत नुसरत के माने में, हिमायत के माने में, दोस्ती के माने में, मालिक के माने में, तो इस माने में ये गैरों के लिए भी इस्तेमाल होता है। फ़इन्नल्लाह हुवा मौला हो व जिबरील व सालिहुल मोमिनीन, कुरान ने कहा कि अल्लाह अपने नबी का मौला है, जिबरील मौला है और मोमिनीन भी नबी के मौला हैं, यानी दोस्त हैं, नासिर और मददगार हैं। तो मौला के कई माने आते हैं। आदमी अपने मालिक को, ग़ुलाम अपने मालिक को क्या कहेगा? सैयदी व मौलाया। मुस्लिम एक रवायत है कि तुम में का कोई अपने मालिक को मौलाया न कहे, फ़इन्ना मौलाकुमुल्लाह, तुम सबका मौला अल्लाह है। तो इसको भी खिलाफ़ अदब पर महमूल कीजिए कि ये लफ्ज़ भी मकरूह है लेकिन जायज़ है। तो ग़ुलाम के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिदायत फरमाई कि वो अपने मालिक को रब न कहे, इल्ला कि अगर वो खुद चाहे रब कहना तो कह सकता है जैसे कि आपने सुना, लेकिन बेहतर है उसके लिए कि वो सैयद का लफ्ज़ इस्तेमाल करे, सैयदी व मौलाया। तीसरा जुमला हदीस के अंदर है, वला यकुल अहदुकुम अब्दी व अमती, इसी से उन्वान कायम किया था कि ये ना कहे मेरा बंदा और मेरी लौंडी, तुम सब अल्लाह के बंदे हो, तुम्हारी औरतें अल्लाह की बांदियाँ हैं, तो ये ना कहो, और ख़ास के जब वो मौजूद हो तो ना कहो, ताकि जो हकीकी उबूदियत जो अल्लाह का हक है उस पर इसकी कोई ज़र्ब न लगे। बल्कि उसके बाद फरमाया जा रहा है कि वो ये कहे फताया व फताती व ग़ुलामी, मेरा जवान, मेरी खादिमा, मेरा ग़ुलाम, इसमें कोई भी लफ्ज़ ऐसा नहीं है जिससे अल्लाह रब्बुल आलमीन की अज़मत को कोई धक्का लगे। तो इसलिए मालिक को चाहिए कि फताया, लड़के को, नौजवान को कहे फता और लड़की को कहे फतात, ग़ुलाम कहे, अब्द का लफ्ज़ और अमर का लफ्ज़ न कहे, क्योंकि हकीकत में ये लफ्ज़ अल्लाह के लिए इस्तेमाल होता है। वबिल्लाहि तआला तौफीक व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमईन।